क्या आप जानते हैं अमेज़न जंगल इतना खतरनाक है कि यहाँ छोटा या बड़ा होना कोई मायने नहीं रखता। ये जंगल 55 लाख स्क्वायर किलोमीटर में फैला है, जिसमें भारत जैसे 2 देश आराम से समा सकते हैं। यहाँ साल भर बारिश होती है और जंगल इतना घना है कि दिन में भी अंधेरा रहता है। अमेज़न में मिलता है ग्रीन एनाकोंडा, दुनिया का सबसे बड़ा सांप जो अपने से बड़े जानवर को भी जिंदा निगल सकता है। यहाँ की बुलेट एंट का डंक गोली लगने जितना दर्द देता है। इसी जंगल से बहती है अमेज़न रिवर, जहाँ इलेक्ट्रिक ईल 860 वोल्ट का करंट छोड़ सकती है। और सबसे हैरान करने वाली बात, धरती की लगभग 20% ऑक्सीजन यहीं से आती है।